हेलो दोस्तों, वेलकम टू ड्रग मेड। दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं बेनाडिल कफ सिरप। यह खांसी, सर्दी और गले में खराश के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। दोस्तों, यह 50 ml के पैक में 72 mRP का होता है। अगर 18 साल से उम्र ज़्यादा है तो दिन में 3 बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं 5 ml, और 18 साल से कम है तो दिन में 2 बार 5 ml इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में इसके गर्म पानी का भी इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं। आपको इसके बहुत ही रिजल्ट अच्छे मिल पाएंगे। 2 से 3 दिन के अंदर अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस सिरप का इस्तेमाल आप कर सकते हैं।